विशाल जंगल के हृदय में शिशु हाथी गोलू घूमता है। उसकी भोली आंखें एकाकीपन की भावना को दर्शाती हैं। वह रुकता है। उसका दुखद सवाल पेड़ों के माध्यम से गूंजता है, मेरे कोई दोस्त क्यों नहीं है? उसके माता पिता उसे कोमल शब्दों से दिलासा देते हैं, वादा करते हैं कि समय के साथ दोस्ती खिलेगी। गोलू नदी के किनारे बैठा है, खरगोशों के एक परिवार को देख रहा है। वह उन सभी में सबसे शरारती चिंकी को देखता है और घबराकर उसके पास जाता है। क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? गोलू धीरे से पूछता है। जंगल के दिल में गोलू और चिंकी गिरी हुई पत्तियों से घर बनाते हुए चंचल रचना में डूबे हुए हैं। बहती नदी के किनारे उनकी हंसी गूंजती है क्योंकि वे गीली रेत से महल बनाते हैं। उनकी खुशी जंगल से होकर गुजरती है। उनके अद्वितीय बंधन का शब्द फैलता है, सभी प्राणियों को आश्चर्यचकित करता है और जंगल में दोस्ती की कहानी बुनता है। जंगल में गहराई में गोलू और चिंकी एक साथ हंसते हैं। उनकी दोस्ती देखने वाले जानवरों की उम्मीदों को धता बताती है। चिंकी दिखाती है कि कैसे तेजी से दौड़े, जबकि गोलू दिखाता है कि सबसे ऊंचे फलों तक कैसे पहुंचे। जंगल के जानवर आश्चर्य से देखते हैं क्योंकि हाथी और खरगोश हंसी और रहस्य साझा करते हैं। शरारती बंदर टिमी चालाकी से चिंकी के पास जाता है। अपनी आंखों में चमक के साथ टिमी फुसफुसाता है, गोलू बस तुम्हें इस्तेमाल कर रहा है। जब वह अब मनोरंजन नहीं करेगा तो वह तुम्हें छोड़ देगा। चिंकी का चेहरा उतर जाता है। उसकी आंखों में गहरी उदासी झलकती है क्योंकि टिमी के शब्द उसके मन में उतरते हैं। जंगल के दिल में चिंकी गोलू की ओर बढ़ती है। उसके कदम प्रत्याशा से मापे जाते हैं। चिंकी रुक जाती है। उसकी आवाज में संदेह था, क्या जो टिमी ने कहा वह सच है? गोलू का ईमानदार जवाब हवा में गूंजता है, मैं तुम्हारा सच्चा दोस्त हूं और सच्चे दोस्त कभी एक दूसरे को धोखा नहीं देते। हरे भरे जंगल के बीच चिंकी और गोलू की हंसी गूंजती है। उनका बंधन उज्जवल है। टिम्मी ईर्ष्या से उबलता है। उसकी निगाहें उनके आनंदमय खेल पर टिकी हैं। टिम्मी के दिमाग में एक योजना बनती है क्योंकि वह नदी के किनारे की ओर चुपके से जाता है। उसकी आंखों में शरारती चमक है। नदी के किनारे टिम्मी की खुदाई खतरनाक हो जाती है क्योंकि चिंकी मिट्टी के किनारे फिसल जाती है। चिंकी का चंचल पल भयावह हो जाता है क्योंकि वह नदी में गिर जाता है। उसकी चीखें गूंजती हैं, बचाओ बचाओ। गोलू का वीर डैश एक बचाव में परिणत होता है क्योंकि वह चिंकी को अपनी पीठ पर घर ले जाता है। जंगल शांत हो जाता है क्योंकि हर प्राणी गोलू के साहस को देखता है, जो चिंकी के साथ उसके अटूट बंधन का प्रमाण है। चिंकी की आवाज गूंजती है, अटूट विश्वास से भरी, तुम मेरे सच्चे दोस्त हो और मुझे तुम पर पूरा भरोसा है। गोलू की आंखों में दृढ़ संकल्प झलकता है क्योंकि वह घोषणा करता है, अगर इसका मतलब दोस्ती में जान जोखिम में डालना भी है तो पीछे नहीं हटना चाहिए। जंगल के हृदय में धब्बेदार धूप के नीचे जानवर प्रत्याशा में इकट्ठा होते हैं। गोलू और चिंकी प्रकट होते हैं, एक दूसरे के बगल में चलते हुए। उनका दृष्टिकोण एक निर्णायक क्षण का संकेत देता है। टिमी आगे बढ़ता है। उसकी आवाज पछतावे से कांप रही है, मुझे माफ करना गोलू और चिंकी, मैंने तुम दोनों के बारे में कुछ बहुत बुरी बातें कही। जंगल के दिल में गोलू, चिंकी और टिमी अटखेलियां करते हैं। उनकी हंसी पेड़ों से गूंजती है। खुशी से भरे दिलों से वे जंगल के निवासियों को दोस्ती का पवित्र पाठ सिखाते हैं। वे सभी एक साथ हंसते हैं और खुशी से खेलते हैं, सौहार्द के बंधन को मजबूत करते हैं जो पूरे जंगल में गूंजता है। घने चंदवा से धूप छनकर आती है जिससे इकट्ठे हुए जानवरों पर सुनहरी चमक पड़ती है। गोलू घोषणा करता है, हमें हमेशा एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए, भले ही हम अलग दिखते हों। चिंकी कहती है, और हमें किसी के बारे में कभी भी बुरी बातें नहीं कहनी चाहिए। टिमी सहमत है, हमें हमेशा एक दूसरे की मदद करनी चाहिए।